कहवे के लिए मैंने यहाँ पे खाली पैन में मैंने 2.25 कप पानी लिया है। अब आप इसको दम दे दीजिए और ढक दीजिए। जब इसको बबल्स आए तो आप इसमें लौंग और दालचीनी और छोटी इलायची डालिए। लौंग के बहुत फ़वाइद हैं। यहाँ पे मैंने सौंफ का इस्तेमाल किया है, और जब आपको ज़ुकाम हो तो आप इसमें अदरक का भी इस्तेमाल कीजिए। इससे आपको गले को बहुत ज़्यादा इफ़ादियत मिलेगी। 1 से 2 मिनट पकाइए और फिर इसको शक्कर डाल के पेश कीजिए। सर्दियों के लिए बेस्ट कहवा है।